तो हेलो गाइस, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है? आप किसी से बात कर रहे हो उस समय आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रहा है, या फिर आप कोई गाना सुन रहे हो उस समय भी आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रहा है। गाइस, ये क्या प्रॉब्लम है, इसको कैसे ठीक करना है, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। कैसे आप अपने मोबाइल में आवाज़ को बढ़ा सकते हो सेटिंग से, वही सेटिंग बताऊँगा। तो इस वीडियो को बिना के पूरा देखिएगा। चलिए गाइस, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहला सेटिंग आपको क्या करना है, अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लेना। दोस्तों, सेटिंग ओपन करने के बाद नीचे चले जाना। नीचे जाएंगे तो एक ऑप्शन मिल जाता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। आपको गाइस यहाँ पे क्लिक करके ओपन कर लेना है। आपका यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपका जो ये सब ऑप्शन है, ये सब आपका यहाँ पे सब कम तो नहीं है। इस तरीके से अगर कम रहेगा तो आवाज़ कम आएगा, तो इसको यहाँ पे फुल रखना है। यहाँ पे देखिए रिंगटोन है, यहाँ पे भी इसको रिंगटोन को फुल रखना है। उसके बाद नोटिफिकेशन है, इसको भी फुल रखना है। और यहाँ पे अलार्म है, इसको भी फुल रखना है। ये सबको फुल रखना है। यहाँ पे कम नहीं रहना चाहिए, जितना दिख रहा है ये सब कम नहीं रहना चाहिए, ये पूरा को फुल रखना है। आपको दूसरा सेटिंग क्या करना है, यहाँ पे आपको एक बार चेक कर लेना है आपका जो ये वॉल्यूम बटन है, इस तरीके से आपका वॉल्यूम कम तो नहीं है। इस तरीके से कम रहेगा तो आवाज़ कम आता है। तो आपको यहाँ पे ऊपर वाला जो वॉल्यूम बटन है, इसको दबा के यहाँ से फुल रखना है। इस तरीके से फुल रखेंगे तो आपका आवाज़ पूरा फुल रहेगा। अगर ये सब करने के बाद भी आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रहा है तो गाइस आपको दूसरा सेटिंग क्या करना है, दूसरा ट्रिक अप्लाई क्या करना है, आपको प्ले स्टोर मिल जाएगा। प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च बार मिलेगा, सर्च बार पे क्लिक कर दीजिएगा। आपका यहाँ पे लिखना है वॉल्यूम बूस्टर। वॉल्यूम बूस्टर लिख के सर्च कर लेना। सर्च करेंगे तो ये वाला ऐप मिल जाएगा। 3 MB का ऐप है। यहाँ पे डाउनलोड भी बहुत ज़्यादा है, 50 मिलियन डाउनलोड है। यहाँ पे देख सकते हो। आपको इसको इंस्टॉल करना है अपने फ़ोन में। तो चलिए हम इंस्टॉल वाले पे क्लिक करेंगे और इस ऐप को इंस्टॉल करते हैं अपने फ़ोन के अंदर। तो यहाँ पे गाइस देख सकते हो इंस्टॉलिंग हो रहा है, तो हम इंस्टॉल इसको होने देते हैं। अब गाइस यहाँ पे ऐप इंस्टॉल हो चुका है। आप सिंपली इसको ओपन पे क्लिक करके ओपन कर लेना। ओपन करेंगे दोस्तों तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपका यहाँ पे देखिए सेटिंग ऑप्शन मिल रहा है, सेटिंग वाले पे क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे दोस्तों मिल जाएगा सेटिंग ऑप्शन, फिर से सेटिंग वाले पे क्लिक करिए। और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है मैक्सिमम अलाउड वॉल्यूम का, इस पर आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। आपका यहाँ पे क्या करना है, आपके फ़ोन में यहाँ पे देखिए 60% जो यहाँ पे टिक लगा हुआ है, तो आपको क्या करना है 80 पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पे 80 जो दिख रहा है 80 पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको 90 या 100 पे नहीं करना है। इससे क्या होता है कि स्पीकर का जो वॉल्यूम है वो फट जाएगा, आवाज़ बहुत ज़्यादा आएगा। तो आपको 80 पे रखना है, नॉर्मल रहेगा, अच्छा आवाज़ आएगा। 80 पे सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से बैक हो जाना। बैक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाता है बूस्ट का। आपको यहाँ पे क्या करना है, इसको बढ़ाकर यहाँ से 20 पे रख देना है। 20 से ज़्यादा आपको नहीं करना है। इससे ज़्यादा करेंगे तो आपका वॉल्यूम जो होता है स्पीकर मोबाइल का वो फटने का ज़्यादा डर रहता है। तो आपको इससे ज़्यादा नहीं करना है। यहाँ पे 20 रखना। और ये ऊपर वाला जो है इसको यहाँ पे 75 कर देना है। 75 से ज़्यादा आपको नहीं रखना है यहाँ पे दोस्तों। और नीचे वाला का 20 कर देना है। ये सेटिंग अगर आप अपने फ़ोन में कर लेते हो तो आपके फ़ोन का जो आवाज़ है वो ज़्यादा आने लगेगा। आप किसी से बात करोगे या फिर कोई गाना सुनोगे तो उस समय आपका आवाज़ जो होता है वो ज़्यादा आपको पता चल जाएगा कि आपका आवाज़ बढ़ चुका है, ज़्यादा आवाज़ आने लगा है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं होता है, सेटिंग कर सकते हो। आई होप गाइस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं गाइस किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।